वालेकुम जी, क्या हाल है तमाम दोस्तों का। उम्मीद है वीडियो देखने वाले सब दोस्त भाई बखार वाफियत से होंगे। जो दोस्त चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो दोस्त फेसबुक पे देख रहे हैं वो पेज को फॉलो कर लें। अच्छा जी, आज फिर भाइयों के साथ गपशप लगाते हैं, तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो आज की जो बात करेंगे वो शौक़ बनाने का जो बुनियाद है कि किन चीज़ों पर मुयस्सर है कि आपके पास शौक़ बन सकता है। हाँ, कोई भी शौक़ हो तो ये 5 से 6 चीज़ें ऐसी बताऊंगा जो लाजमी है शौक़ के लिए। इनके बगैर शौक़ अधूरा है, ना किसी का शौक़ बनता है इस तरह। जिसका बना भी है अगर तो इन्हीं असूलों की बेस पे बना होगा। तो सबसे अगर पहली बात करते जाएं तो सबसे पहले ये आएगा कि एक शौकीन का दूसरे शौकीन का एहतराम करना लाजमी है, ख्वाह वो आपसे छोटा है ख्वाह वो आपसे बड़ा है, एज में या शौक़ में जिस मर्ज़ी तर्ज का हो जाए। तो सबसे पहली चीज़ जो आती है वो एक शौकीन का दूसरे शौकीन का एहतराम करना ज़रूरी है। तो इसके बग़ैर कोई भी बंदा शौक़ में आगे नहीं बढ़ सकता, ख्वाह वो जितना मर्ज़ी पैसे वाला हो या जिस तरह मर्ज़ी जो सिस्टम उसका हो। दूसरी बात ये, आपके इलाके में कोई भी एक आपने ऐसा आइडियल अपने शौक़ का चूज़ करना है जिससे आप अपना शौक़ सीखें। तो ज़्यादातर आपने कोशिश यही करनी है कि वो बंदा एक तो सोबत उस बंदे की अच्छी हो, दूसरा सुलझा हुआ बंदा हो। उसके अंडर आप जब रहेंगे उससे शौक़ सीखेंगे तो इंशाल्लाह आपका शौक़ बनेगा भी। ये भी बात बहुत ज़रूरी है और इस पर अमल पैरा करेंगे तो अच्छी सोबत में रहेंगे, और अच्छी सोबत में जब रहेंगे तो आपका शौक़ परवान चढ़ेगा। अब मेन चीज़ जो है कि अगर आप देखते हैं कि आपने किस तरह के शौक़ में इन्वॉल्व होना है आगे, तो वो आप पे मुयस्सर है। अब कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो बीच में पूरा मैदानी भी करते हैं और ब्रीडिंग का भी शौक़ करते हैं, इस तरह के हम भी इसी तरह के शौक़ कर रहे हैं। हम पूरा शिकार साइड पे नहीं है कि साल पूरा एक बस जुए पे मुर्ग लड़ाए और कुछ नहीं किया। जो बंदा शौक़ के लिहाज से अगर अपने घर के वो बच्चे तैयार करवाता है, साल बाद वो 2 बच्चे भी अगर लड़ा ले अपने घर के परिंदों में से निकले हुए, तो उस बंदे के लिए बहुत है। और वो शौकीन समझ लें कि सबसे ऊपर वही तस्वर किया जाएगा कि जो घर के परिंदे बना ले और फिर वो साल बाद 1-2 मैदान में अपने चेक कर ले कि मेरे परिंदे किस तरह के हैं किस तरह के नहीं। वो बंदा सबसे ऊपर मेरे शौक़ में तस्वर किया जाएगा मेरे शौक़ के हिसाब से। बाकी हर बंदे की अपनी अपनी राय है, कोई इख्तलाफ रख सकता है। तो अगर किसी को कोई इख्तलाफ वगैरह हो भी तो कमेंट सेक्शन में वैलिड रीज़न के साथ राय अपनी ज़रूर दे सकता है, वो किसी को रोक नहीं है। तो पहली बात तो जो हमने की है एहतराम की है, और दूसरी एक अच्छा आइडियल चुनने की कि अपने इलाके में जो सा भी आपका अच्छा कोई भी शौकीन हो या शिकारी हो, लेकिन इस हिसाब से हो कि सुलझा हुआ इंसान हो जिसके नीचे आप रह के अपना शौक़ सीखें। तो वो इंशाल्लाह आपका शौक़ बनाएगा भी और आपके शौक़ को उसके साथ मिल के परवान भी आप चढ़ेंगे, और उम्मीद है कि अच्छे से अच्छा शौक़ बनाएंगे। तो ये 2-3 बातें तो मैंने आपको बता दी हैं। तो मेन यही चीज़ें हैं, इन्हीं के अंडर आप रहेंगे तो आपका शौक़ इंशाल्लाह अच्छा बन जाएगा। हमने भी इसी तरह ज़्यादा दूर नहीं, तो करीब ही समझ लें हमारे चाचू हैं मेरे, तो उन्हीं से हमने भी शौक़ सीखा है और शौक़ बनाया और अच्छी सोबत में रह के बनाया है। तो बुरी साइड ये वो। दूसरी चौथी बात मेन अगर करते जाएँ तो आपने इस तरह से परिंदे रखने हैं कि आपने शौक़ रखा हो, ना कि शौक़ ने आपको रखा हो। ये भी बात लाजमी है। एक अपने दिन की मसरूफियात में से मखसूस टाइम आपने एक शौक़ को देना है जिसमें आपका शौक़ बनेगा और शौक़ आपका परवान चढ़ेगा, ना कि इस तरह हो कि पूरा दिन आप इन्हीं के पीछे लगे रहे भागते रहें। तो इस तरह भी शौक़ नहीं बनता। फिर ना घर वाले उस बंदे को रखने देते हैं, ख्वाह जितना मर्जी कोई सेठ क्यों ना हो, लेकिन इस तरह उसका शौक़ भी नहीं बन सकता। तो 4 से 5 मेन चीज़ें हैं, इन पे आपने गौर करना है। यही बुनियाद है शौक़ की। इन चीज़ों को अगर आप गौर बिलाई में रखेंगे तो इंशाल्लाह आपका शौक़ पूरा परवान चढ़ेगा और अच्छा आपका शौक़ बनेगा। बाकी ये देख लें वही सेम रिपोर्ट एज इट इज़। घूम रहे हैं परिंदे पहले वाले भी, ये जाने शाने डाली हुई हैं। अब ये पट्ठा ये बिल्कुल तैयार होने के करीब है। झाड़ तकरीबन ये 70-80% अपनी पूरी कर चुका है। कलर तो बाप वाला ही है इसका, लेकिन अब जिस तरह वो एजड बर्ड है, तकरीबन 3.5 साल उसकी उम्र होगी, तो ये अपनी एज में जाके बनेगा तकरीबन। अब इसने महीना 1.5 और लगाना, ये अजानों पे तैयार हो जाएगा। बाकी ये परिंदे सारे इधर ही घूम रहे हैं। पट्ठे ज़्यादातर जो कुछ छोटी पिछली झोलों के थे वो अब पट्ठे कद वगैरह उठा गए हैं काफ़ी, और ये पट्ठे तैयार होने के अब करीब है। इंशाल्लाह थोड़े टाइम में ये भी तैयार हो जाएंगे।
कुछ वो घूम रहे हैं इधर उधर, सारे ही जानवरों के बीच में घूम रहे हैं परिंदे। तो ठीक है जी, बस आज मामूली सी सरसरी सी आप साथ गप भी हो गई है, दोबारा एक फ्रेश वीडियो भी बन गई है। तो ठीक है, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।